ट्रेविस हेड के आउट होने के बाद भी रनों पर लगाम नहीं लगा। अभिषेक शर्मा ने मुंबई इंडियंस के गेंदबाजों की कुटाई जारी रखी। उन्होंने 23 गेंद पर 3 चौके और 7 छक्के की मदद से 63 रन बनाए। उनका स्ट्राइक रेट 273.99 का रहा। अभिषेक शर्मा ने गेराल्ड कोएत्जी को पहली बाउंड्री फ्री हिट पर छक्का जड़ा। इसके बाद पीयूष चावला को एक ही ओवर में 3 छक्के जड़े। फिर गेराल्ड कोएत्जी को लगातार 2 चौके जड़े। फिर क्वेना मफाका को 20 रन ठोके। उन्होंने 11वें ओवर की आखिरी गेंद पर आउट होने से पहले चौथी गेंद पर छक्का जड़ा।